Department of Community Medicine, Aurobindo Medical College, Indore. Here I am again with my another video from PARC, that is chapter number 21, Healthcare of the Community. Health has been declared a fundamental human right. This implies that the state has a responsibility for the health of its people. National governments all over the world are striving to expand and improve the healthcare services. The current criticism against healthcare services are what? Number one, they are predominantly urban oriented, mostly curative in nature, accessible mainly to the small part of the population. So these are the three criticisms against the healthcare services. Number one, they are urban oriented, they are accessible to small part, and they are mostly curative in nature. Now coming to the important thing, that is this slide, which shows the various levels of healthcare in your community in the present scenario, right? So first is the primary healthcare level, second is the secondary care level, and third is the tertiary care level. So these are the three important healthcare levels which are predominant in our society of India. So first is the primary healthcare level or primary care level. It is the first level of contact of individuals, the family and the community with the national health system, where primary health care, which is also known as essential health care, is provided. As a level of care, it is close to the people, right? That's why it is called primary, where most of their health problems can be dealt with and they can be resolved. It is at this level that the health care will be most effective within the context of areas, needs and limitations. So this was the primary health care, that is the first health care which a community will have, and it will be in close contact with the people of the community. Now coming to the next, that is known as the secondary care level. So next higher level of health care is the secondary, or the it is also known as the intermediate health care level. At this level, more complex problems are dealt with. In India, the kind of care is generally provided in the district hospitals and community health centers, which also serve as the first referral level. So this was the secondary healthcare level, that is it is a little bit complex, also known as intermediate health level, and it is provided in the district hospitals and the CSCs. Right, now coming to the next, that is the tertiary care level. It is the more specialized and it requires specific facilities and attention of highly specialized healthcare workers. This care is provided by the regional or central level institutions, example medical college hospitals, right? So tertiary healthcare level is the one which is a complex, which requires specialist services, and the example is medical college. ठीक है, तो ये तीन primary level of healthcare थे, primary, secondary and tertiary levels of healthcare. Primary मतलब basic healthcare, ठीक है, ये हमें community के पास, community के लोगों को दी जाएगी, sub center and you can say PSCs, right? फिर आता है secondary level, इसको हम कहते हैं intermediate. ठीक है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा सर्विसेज में, और ये कहाँ मिलेगा? जिला अस्पताल, दैट इज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड योर सीएससी. ठीक है, फिर आता है तीसरे नंबर में टर्शरी हेल्थ केयर. ठीक है, टर्शरी में स्पेशलाइज्ड सर्विसेज मिलेंगी, स्पेशलिस्ट वर्कर्स मिलेंगे. ठीक है, और ये कहाँ होगा? इन द मेडिकल कॉलेजेस. राइट, नाउ व्हाट आर द चेंजिंग कंसेप्ट्स, वी आर जस्ट गोइंग टू quickly go through it. First, in the changing concept, if you see, the first thing is what? It provides
that is your board committee, comprehensive health care, right? So with political independence, there was a national commitment to improve health in developing countries. Against this background, different approaches to providing healthcare came into existence. As we have already seen in our previous videos regarding your health planning and various committees, ki changing concepts kya kya hai. Theek hai? So number one, jo aaya changing concepts mein was the comprehensive healthcare. Theek hai? Comprehensive healthcare tha, basic healthcare tha aur aapka PSC tha. ठीक है, तो कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ केयर में बोर कमेटी ने क्या क्या क्राइटेरिया रखा था, जस्ट क्विकली ब्रशिंग अप. नंबर वन, इट प्रोवाइड एडिक्वेट प्रिवेंटिव क्यूरेटिव एंड प्रमोटिव सर्विसेज. ओके, देन इट वाज क्लोज टू द बेनिफिशरीज एज पॉसिबल. इट हैज द वाइडेस्ट कॉपरेशन बिटवीन द पीपल, द सर्विस एंड द प्रोफेशन. It is available to all irrespective of their ability to pay, look after especially the vulnerable and the weaker sections of the community, and create and maintain a healthy environment both in the homes as well as in the working places. So, ये comprehensive health care था और इसके कुछ criteria थे जो कि board committee ने दिए थे. ठीक है, second point इसमें आता है changing concept में, बेसिक हेल्थ सर्विसेज. पहले तो उन्होंने बात की थी कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ केयर एंड कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ सर्विसेज. फिर इन्होंने सोचा कि बेसिक हेल्थ सर्विसेज देना और प्रोवाइड करना ज्यादा लाभदायक होगा. ठीक है, तो बेसिक हेल्थ सर्विस इज अंडरस्टूड टू बी अ नेटवर्क ऑफ कोऑर्डिनेटेड पेरिफेरल एंड इंटरमीडिएट हेल्थ यूनिट केपेबल ऑफ परफॉर्मिंग इफेक्टिवली अ सिलेक्टेड ग्रुप ऑफ फंक्शंस essential to the health of an area and assuring the availability of competent professional and auxiliary personnel to perform these functions. ठीक है, कि भैया इनको basic health services मिल जाए और एक intermediate बीच का health unit रहेगा जो कि emergency और जो कि basic health care जितनी भी services हैं वो लोगों तक पहुंचा सकें. ठीक है, एक unit रहेगी. ठीक है, then coming to the third point in your changing concepts, pehla tha comprehensive health care, dusra changing concept tha basic health services, ab teesra most important component in your changing concept is your primary health care. Primary health care pe alag se bhi lecture hote hain, but since in our book it is given in this chapter, so we are covering over here. Now first and the most important is the Alma-Ata conference definition of primary health care. Primary health care is the essential health care made universally accessible to the individuals and acceptable to them. Kaise? Through their full participation and at the cost the country and community can afford. Jaise ki hum baat karte hain hamesha हेल्थ की डेफिनेशन, एपिडेमियोलॉजी की डेफिनेशन और प्राइमरी हेल्थ केयर की डेफिनेशन, ये हमें WHO की Alma-Ata कॉन्फ्रेंस की डेफिनेशन बाय हार्ट इन द लैंग्वेज ऑफ बुक याद होनी चाहिए. इन डेफिनेशंस में क्या है, इन तीन डेफिनेशन यदि आपको आती है, मतलब आपको PSM का नॉलेज है और PSM आपको पता है और एग्जाम में भी कुछ नहीं बनता है, तो ये तीन डेफिनेशन आपसे जरूर पूछी जाती है. WHO की डेफिनेशन ऑफ हेल्थ, एपिडेमियोलॉजी एंड प्राइमरी हेल्थ केयर. ठीक है, तो प्राइमरी हेल्थ केयर इज द असेंशियल हेल्थ केयर, पहला वर्ड. ठीक है, काय के लिए, मेड यूनिवर्सली एक्सेसिबल, कि लोगों तक पहुंच सके. किसको? टू इंडिविजुअल्स. ठीक है, इंडिविजुअल तक पहुंचा, अब वो लोग क्या करेंगे, उसको एक्सेप्ट करेंगे. ठीक है, टू द इंडिविजुअल्स एंड एक्सेप्टेबल टू देम. कैसे? थ्रू देयर फुल पार्टिसिपेशन एंड एट द कॉस्ट द कंट्री एंड कम्युनिटी कैन एफर्ट. सो अगेन आई एम रिपीटिंग, प्राइमरी हेल्थ केयर इज द एसेंशियल हेल्थ केयर मेड यूनिवर्सली एक्सेसिबल टू द इंडिविजुअल्स एंड एक्सेप्टेबल टू देम थ्रू देयर फुल पार्टिसिपेशन एंड एट द कॉस्ट द कंट्री एंड कम्युनिटी कैन एफर्ट. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट और इवन इन द लॉन्ग क्वेश्चन ऑफ PSC फास्ट, यू हैव टू राइट द 8 एलिमेंट्स ऑफ PSC. 8 एलिमेंट्स क्या थे PSC के? तो पहला था एजुकेशन. एजुकेशन तो देना ही पड़ेगा लोगों को, प्रिवेलिंग जो भी हेल्थ प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड. ठीक है, फिर आता है आपका रोटी कपड़ा मकान याद रख लो. ठीक है, तो आएगा आपका फूड. ठीक है,
फूड होना चाहिए, प्रॉपर न्यूट्रिशन होना चाहिए। अब खाना खाएंगे तो पानी की जरूरत पड़ेगी, तो वाटर सप्लाई, वाटर सप्लाई के बाद में आपको टॉयलेट की जरूरत पड़ेगी, तो प्रॉपर सैनिटेशन। ठीक है, पहला तो एजुकेट कर दो उनको रिगार्डिंग द प्रिवेलिंग हेल्थ प्रॉब्लम्स, फिर आएगा आपका प्रमोशन ऑफ फूड सप्लाई, प्रॉपर न्यूट्रिशन, सैनिटेशन, वाटर सप्लाई। ठीक है, फिर आता है माँ और बच्चा, जच्चा और बच्चा, तो एमसीएच केयर सर्विसेज। फिर बच्चा पैदा हो गया तो इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन के बाद में फैमिली प्लानिंग। ठीक है, फिर प्रिवेंशन ऑफ लोकली एंडेमिक डिजीजेस जो भी हैं आपके एरिया में। ठीक है, फिर अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट ऑफ कॉमन डिजीज एंड इंजुरीज, और इन सबको ट्रीटमेंट के लिए क्या लगेगा, दवाइयां, तो प्रोविजन ऑफ मेडिसिन और ड्रग्स। ठीक है, तो आठ एलिमेंट याद करने के लिए कुछ नहीं है, बट आठ एलिमेंट ऐसे की ऐसे पीएससी के याद होने चाहिए। सबसे नंबर वन है एजुकेशन, फिर हो गया फूड एंड प्रॉपर न्यूट्रिशन, फिर तीसरे नंबर पे है वाटर सप्लाई, प्रॉपर सैनिटेशन, एमसीएस सर्विसेज, फिर आपका आ गया इम्यूनाइजेशन, फिर आ गया प्रिवेंशन एंड कंट्रोल ऑफ लोकली एंडेमिक डिजीजेस, अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट ऑफ कॉमन डिजीजेस, और लास्ट में आता है प्रोविजन ऑफ एसेंशियल ड्रग्स। नाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट, राइट, दैट इज ऑफन आस्क्ड एवरी नाउ एंड देन इन योर वाइवा एज वेल एज थ्योरी, आर द प्रिंसिपल्स ऑफ पीएससी। ठीक है, चार प्रिंसिपल्स होते हैं, पहला है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा है कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, तीसरा है इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन, और चौथे नंबर पे आता है अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी। ठीक है, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, फर्स्ट की प्रिंसिपल इन द प्राइमरी हेल्थ केयर स्ट्रेटजी इज इक्विटी और इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन। मतलब जो भी हेल्थ केयर सर्विसेज हैं या जो भी हम सर्विसेज लोगों तक प्रोवाइड कर रहे हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, उसमें कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, अमीर गरीब का, एजुकेटेड अनएजुकेटेड का, रूरल अर्बन का, ठीक है, एक्सेट्रा, इन्हें मतलब इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर एबिलिटी टू पे। ठीक है, सबका डिस्ट्रीब्यूशन जो होना चाहिए वो होना चाहिए इक्वली। फिर सेकंड आता है कम्युनिटी पार्टिसिपेशन। ठीक है, तो अब हम लोगों को सर्विसेज दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि लोग उसमें पार्टिसिपेट करें, जो कि हमने डेफिनेशन में भी देखा, एन एक्सेप्टेबल टू देम थ्रू देयर फुल पार्टिसिपेशन। ठीक है, तो इसमें इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि द इन्वॉल्वमेंट ऑफ द इंडिविजुअल्स, द फैमिलीज, द कम्युनिटीज इन प्रमोशन ऑफ देयर ओन हेल्थ एंड वेलफेयर इज एसेंशियल इंग्रेडिएंट ऑफ द प्राइमरी हेल्थ केयर। ठीक है, और एक अप्रोच है, वन अप्रोच हैज बीन सक्सेसफुली ट्राइड इन इंडिया इज द यूज ऑफ विलेज हेल्थ गाइड्स एंड द ट्रेन दाइज, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। दे आर सिलेक्टेड बाय द लोकल कम्युनिटी एंड ट्रेन लोकली इन द डिलीवरी ऑफ प्राइमरी हेल्थ केयर टू द कम्युनिटी दे बिलोंग फ्री ऑफ चार्ज। ठीक है, और एक कंसेप्ट जो था ग्रेटली इन्फ्लुएंस्ड बाय द एक्सपीरियंस इन चाइना वेयर द कम्युनिटी पार्टिसिपेशन वॉज इन द फॉर्म ऑफ बेयर फुट डॉक्टर्स टुक प्लेस ऑन एन अनप्रेसिडेंटेड स्केल। ठीक है, ये इसलिए ये वाला लाइन बता दिया, इतना कोई इम्पोर्टेंट हमारे लिए नहीं है, लेकिन प्री पीजी में एक दो बार पूछा गया है कंसेप्ट ऑफ बेयर फुट डॉक्टर्स कहाँ किस देश से मिला था, तो वो चाइना था। ठीक है, फिर तीसरे नंबर पे आता है इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन। अब हम सब काम कर रहे हैं हेल्थ के सेक्टर में। ठीक है, तो हेल्थ के सेक्टर के अलावा जैसे कि हम आठ एलिमेंट्स ही देख रहे हैं पीएससी के, तो हमें कितनी सारी आठ चीजों की जरूरत है, तो हेल्थ के अलावा सारे सेक्टर जब आपस में कोऑर्डिनेटेड होके काम करेंगे तो दैट इज कॉल्ड इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन। सो यू कैन से दैट अपार्ट फ्रॉम द सेक्टर ऑफ हेल्थ, द सेक्टर ऑफ न्यूट्रिशन, द सेक्टर ऑफ वाटर सप्लाई, सैनिटेशन, फैमिली प्लानिंग, यूज ऑफ मेडिसिन, वैक्सीन्स, ऑल हैव टू वर्क इन अ कोऑर्डिनेटेड फंक्शन टू वर्क स्मूथली। ठीक है, तो ये हो गया इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन। अब लास्ट है दैट इज अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी। ठीक है, अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी मतलब क्या है, टेक्नोलॉजी विच इज साइंटिफिकली साउंड, जो भी टेक्नोलॉजी आपने बनाई है, ठीक है, या आपको पता चली है, वो साइंटिफिकली साउंड होना चाहिए, फिर अडेप्टेबल टू द लोकल नीड्स होना चाहिए, जो भी आपकी नीड्स हैं लोकली उसके हिसाब से अडेप्टेबल होना चाहिए, एंड एक्सेप्टेबल टू दोज फॉर हुम इट इज मेड, एक्सेप्टेबल टू दोज हु अप्लाइड एंड फॉर हुम इट इज यूज्ड
एंड दैट कैन बी मेंटेन बाय द पीपल देमसेल्फ. ऐसा नहीं है एक चीज बना दी, मशीन बना दी, टेक्नोलॉजी बना दी, ठीक हमेशा अमेरिका में होगी, पार्ट हमेशा उसका बाहर ही मिलेगा, तो ऐसा नहीं है. एंड इट शुड बी मेंटेन्ड बाय द पीपल themselves by keeping in the principle of self-reliance with the resources the community and country can afford. ठीक है, तो appropriate technology पे भी एक दो बार definitions पूछी गई हैं, तो इसको भी आप अच्छे से करने की कोशिश करें कि technology that is scientifically sound, adaptable to the local needs and acceptable to those who apply it and those for whom it is used. And that can be maintained by the people themselves in keeping with the principle of self-reliance and the resources the community and the country can afford. So, four principles, eight element or eight definition. Okay? PSC is the essential healthcare made universally accessible and acceptable to the individuals and at the cost the country and community can afford. This is PSC. Eight element ki baat karenge to ratne ka kuch nahi hai. सबसे पहले बेसिक एजुकेशन देना है, न्यूट्रिशन देना है, वाटर सप्लाई देना है, फिर सैनिटेशन देना है, एमसीएच केयर देना है, वैक्सीनेशन करना है, लोकली एंडेमिक डिजीजेस को, कॉमन डिजीजेस को ट्रीट करना है, और इन सब के लिए दवाइयों की जरूरत है तो दवाई प्रोवाइड करना है. फिर चार प्रिंसिपल्स की बात आई थी, तो सबसे पहला इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, सेकेंड में इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन और लास्ट था अप्रोप्रिएट technology. Now coming to the next part of the chapter which says about the achievements or aap bol sakte hain ki goals kya the 2080 tak. Hum ek bar bas in goals ka naam padhna chahenge ki foremost among the goals to be achieved by 2080. It was a part of chapter not very important now because many of the goals have been achieved. So we are just going through it. Pehla hai reduction of infant mortality from the level of 125 to below 60, to raise the expectation of life at birth from the level of 52 to 64 years, to reduce the CDR, that is crude death rate, from 14 per thousand to 9 per thousand, ab to 6-7 chal raha hai, to reduce the crude birth rate from the level of 33 per thousand population to 21, to achieve a net reproduction rate of 1, ये भी हो चुका है, to provide potable water to the entire rural population. ठीक है, तो ये एक स्लाइड थी जो कि इम्पोर्टेंट थी, इसलिए हमने इसको फटाफट देख लिया है. नाउ दिस चैप्टर और दिस पॉइंट हैज बीन दैट इज योर एमडीजी एसडीजी पे शायद नई किताब में अलग से एक चैप्टर दिया है. ठीक है, तो ये जब हम वो चैप्टर पढ़ेंगे तब भी देख सकते हैं, और अभी हम इस चैप्टर के अकॉर्डिंग एक बार क्विकली देख सकते हैं कि व्हाट आर द एमडीजीज. जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, सबसे पहला है भुखमरी को मिटाना. ठीक है, टू इरेडिकेट एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर. ठीक है, फिर उसके बाद में सेकेंड नंबर और थर्ड नंबर. ठीक है, सेकेंड नंबर है यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन और थर्ड नंबर है प्रमोट जेंडर इक्वालिटी. ठीक है, तो ये चैप्टर में यहाँ पे एमडीजीज को मेंशन किया है, इसलिए हम क्विकली देख रहे हैं. ठीक है, पहला है इरेडिकेट पॉवर्टी एंड हंगर, सेकेंड है यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, थर्ड नंबर पे आता है आपका प्रमोट जेंडर इक्वालिटी. ठीक है, फोर्थ नंबर पे आता है रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी. ठीक है, ये प्री पीजी क्वेश्चन भी है कि विच एमडीजी वर्क्स फॉर द चिल्ड्रन और इज एसोसिएटेड विद द चाइल्ड, और फिर अगला क्वेश्चन आएगा कि मेटर्नल से कौन सा एसोसिएटेड है. तो आपको पता होना चाहिए गोल नंबर फोर, इसमें अपने अकॉर्डिंग नहीं लिखना है, जो गोल जो है 1, 2, 3 से लेके, ठीक है, वो वही नंबर रहेगा. फोर्थ नंबर है रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, फिफ्थ नंबर है इम्प्रूव मेटर्नल हेल्थ, सिक्स नंबर है कॉम्बैट एचआईवी एड्स मलेरिया एंड अदर डिजीजेस, देन योर सेवेंथ इज इंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, और एट्थ वाला जो होता है वो होता है डेवलप ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट. ठीक है, तो आठ गोल्स होते हैं एमडीजी के. हम डिटेल में नई किताब के अकॉर्डिंग एसडीजी एमडीजी डिस्कस करेंगे, बट यहां हमने आठों गोल्स को एक बार ब्रीफ में देख लिया है. सबसे पहला भुखमरी को हटाना है, फिर इरेडिकेट पॉवर्टी एंड हंगर. ठीक है, फिर फर्स्ट नंबर सेकेंड गोल जो है वो है अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन.
थर्ड काम करता है जेंडर इक्वालिटी प्रोवाइड करना है, फोर्थ रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, फिफ्थ वन टू इम्प्रूव मेटरनल हेल्थ, सिक्स्थ वन टू कॉम्बैट एचआईवी एड्स मलेरिया एंड अदर डिजीजेस, ठीक है। सेवेंथ होता है इंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, और लास्ट गोल है दैट इज डेवलप ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट, ठीक है। सो दीज वर दी गोल्स विच यू हैव टू टेक केयर ऑफ।